हेलो गाइस, नमस्कार। के सिम्युलेटर में सभी को स्वागत है। दोस्तों देखिए, मेरे पास एक इंटेक्स का होम थिएटर आया रिपेयर के लिए। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें प्रॉब्लम क्या है। ठीक है, चलिए हम इसको सीरीज में दिया आ गया। ठीक है, इसको ब्लूटूथ मोड में लेते हैं। पहले ब्लूटूथ मोड में ले लिया, फिर मोबाइल में इसको कनेक्ट करते हैं। ठीक है, 1 मिनट कनेक्ट कर लिया। देखिए देखिए दोस्तों, कैसे देखिए दोस्तों, पर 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 कर रहा है। देखिए दोस्तों, आवाज़ सही नहीं आ रहा दोस्तों। देखिए इधर भी गिर आवाज़ हो रहा है, इधर भी ऐसे ही आवाज़ आ रहा है। देखिए दोस्तों, कोई साउंड नहीं आ रहा, साइड का स्पीकर में कोई भी साउंड नहीं है, और यहाँ ऐसे आवाज़ हो रहा है। चलिए दोस्तों, इसको खोलते हैं। खोलने के बाद देखते हैं इसमें क्या हुआ है। चलिए, इसका वॉल्यूम प्रॉपर काम कर रहा है, लेकिन देखिए कोई एक साउंड आ रहा है, बूम करके आ रहा है ना। चलिए इसको खोल के देखते हैं इसमें क्या हुआ है। सबसे पहले यहाँ ऑफ कर देते हैं। ठीक है, चलिए खोल के देखते हैं। सारा स्क्रू हमने खोल लिया है, एक स्क्रू बचा है दोस्तों, इसको भी खोल लेते हैं। ठीक है, मैंने इसलिए खोल दिया क्योंकि आपका टाइम बर्बाद ना हो। स्क्रू तो कोई भी खोल सकता है दोस्तों। ठीक है, सारा के सारे स्क्रू खोल दिए। यहाँ से बोर्ड को यहाँ निकालते हैं दोस्तों। सबसे पहले देखिए, ये वाला इसका बोर्ड है। ये देखिए, हम दिखाते हैं दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इसका बोर्ड है, ये है। ठीक है दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये वाला जो आईसी लगा हुआ है, ये वाला देखिए, ये वाला जो आईसी लगा हुआ है, देखिए ये जो आईसी लगा है, ये 20-30 आईसी है। 1 2 3 आईसी लगा हुआ है इसमें दोस्तों। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने बोर्ड बाहर से पूरा निकाल दिया था। ये वाला इसका आईसी है, 20-30 आईसी, ये भी बता दिया है आपको। ये 5 वोल्ट का रेगुलेटर आईसी ये वाला लगा हुआ है, जो 7850 का। ठीक है, और चलिए दोस्तों, सबसे पहले बोर्ड को ऐसे लगा कर लेते हैं। और यहाँ जो कैपेसिटर लगा हुआ है, देखिए दोस्तों, 2, ये वाला 1-2 कैपेसिटर लगा हुआ है। ठीक है, इसको पहले यहाँ से वोल्टेज चेक करेंगे दोस्तों। ठीक है, सबसे पहले यहाँ वोल्टेज चेक करेंगे दोस्तों। सबसे पहले हम लोग सीरीज में लाइन दे देंगे, इसको सीरीज में दे दिए। मीटर को लेंगे दोस्तों, मीटर को लेकर के 20 रेंज में सेट कर दीजिएगा। पहले सबसे पहले ये देखिए, मीटर यहाँ रख देते हैं, यहाँ रख देते हैं। देखिए दोस्तों, यहीं रख लेते हैं। देखिए दोस्तों, ठीक है, आपको दिखाई देता होगा शायद। ठीक है, चलिए दोस्तों, सबसे पहले इसका वोल्टेज यहाँ चेक कर लेते हैं। कैपेसिटर में कितना वोल्टेज आ रहा है, देखिए 15 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, और इधर में भी एक कैपेसिटर लगा हुआ है, यहाँ भी चेक कर लेते हैं। ये -16 वोल्ट आ रहा है, कुछ कम आ रहा है। देखिए इधर +15 वोल्ट आ रहा है, -16 वोल्टेज हम लोगों को सही है। ठीक है, थोड़ा डाउन हो रहा है। चलिए ध्यान देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आईसी लगा हुआ है, ये वाला देखिए, ये वाला जो आईसी लगा हुआ है, इसमें वोल्टेज चेक करेंगे थोड़ा। ठीक है, ये देखिए, देखिए दोस्तों, -16 वोल्टेज आ रहा है यहाँ। ठीक है, इधर में देखिए, यहाँ भी देखिए कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है दोस्तों। ठीक है, इधर में देखते हैं दोस्तों, इसमें भी कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है दोस्तों। ठीक है, देखिए कोई वोल्टेज नहीं आ रहा है, आके चला जा रहा है। ठीक है, इधर में थोड़ा भी देख लेते हैं। देखिए इधर में आप देखिए 16 वोल्ट करीब आ रहा है। एक बार चेक कर लेते हैं दोस्तों। ये देखिए, इधर में वोल्टेज आ रहा है, लेकिन ये आईसी में कोई भी देखिए इधर में भी आ रहा है। तो ठीक है दोस्तों, वोल्टेज तो हम लोग का सही आ रहा है, लेकिन उसके बाद हम लोग को और एक जो लगा हुआ है 7850 लगा हुआ है। देखिए दोस्तों, ये वाला यहीं पर लगा हुआ है, दिखाते हैं दोस्तों। ये वाला जो 7850 लगा हुआ है, इसमें थोड़ा वोल्टेज हम लोग चेक करेंगे। वो कैसे, देख लीजिए। हम लोग क्या करेंगे, इसका ग्राउंड में एक प्रूफ दे देंगे।
ग्राउंड यानी ये वाला इसका ग्राउंड है दोस्तों ये, और यहाँ पर इनपुट है। दिखाते हैं आपको, 1 मिनट। ये ग्राउंड है दोस्तों, आपको दिखाने के लिए मेरे को थोड़ा दिक्कत हो रहा है, फिर भी हम दिखाएंगे। देखिए ये ग्राउंड है, और ये देखिए दोस्तों यहाँ पर 11 पॉइंट कुछ वोल्ट आ रहा है, यानी यहाँ ड्रॉप हो रहा है वोल्टेज। यहाँ वहाँ जो वोल्टेज दिखे थे यहाँ आना चाहिए था दोस्तों, लेकिन यहाँ नहीं आ रहा है। यहाँ देखते हैं थोड़ा, देखिए इसका आउटपुट में वोल्टेज ना का बराबर दिखाई दे रहा है हमको, कोई भी वोल्टेज नहीं दिखाई दे रहा है। ये ग्राउंड है ये वाला। सॉरी दोस्तों, मैंने गलती कर दिया था। ये है इसका ग्राउंड और ये इसका 5 वोल्ट आउट। देखिए 5 वोल्ट आ रहा है ना, देखिए 5 वोल्ट आ रहा है, और ये इसका 12 वोल्ट का लाइन है। देखिए यहाँ पर सेम वोल्टेज आ रहा है, यानी हम लोग वोल्टेज सब सही है। और हाथ लगाने से में देखिए ये भी आवाज़ कर रहा है, ठीक है। लेकिन प्रॉब्लम क्या है दोस्तों, ये सबसे पहले हम लोग को देखना पड़ेगा। ये तो हम लोग चेक कर लिया, आईसी और वोल्टेज सब सही आ रहा है, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों एक बार हाथ लगा के देखते हैं आईसी में कौन सा आईसी हीट हो रहा है। देखिए दोस्तों कोई भी आईसी भी हीट नहीं हो रहा है दोस्तों। मैं हाथ लगा कर देख रहा हूँ एक एक करके, कोई भी आईसी ओवर हीट नहीं हो रहा है, फिर भी ये साउंड क्यों आ रहा है, ठीक है। चलिए एक बार एक काम करते हैं दोस्तों, ये जितना आईसी लगा हुआ है ना, 1 2 3, ये तीनों आईसी यहाँ से चेक निकाल लेते हैं। निकालने के बाद ठीक है, इसके बाद नया लगाते हैं। लगाने के बाद हम आपको दिखाएंगे, ठीक है। सबसे पहले बोर्ड को यहाँ से निकालना पड़ेगा। पहले हमको करंट अप कर देते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ से बोर्ड को निकाल देंगे, यहाँ से खोल के। देखिए दोस्तों इसका स्क्रू लगा हुआ है बोर्ड में, ये हमने निकाल दिया, ठीक है। देखिए दोस्तों मैंने ये निकाल दिया, और शायद कहीं एक होगा, और यहीं पर एक है दोस्तों, ऑडियो आउटपुट इनपुट आउटपुट में सॉकेट लगा हुआ उसमें दिया हुआ है एक स्क्रू। इसको भी निकाल देते हैं, ठीक है। अब हम लोग को आसानी होगा काम करने में, ठीक है। ये वाला हमने निकाल दिया, सिर्फ बोर्ड बच गया, ठीक है। चलिए दोस्तों ये वाला इसका बोर्ड है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ से इसका हीट सिंक का स्क्रू खोल लेंगे। ये वाला हीट सिंक का स्क्रू है, ये वाला जो हीट सिंक लगा हुआ ना इसका स्क्रू है, ठीक है। इसको खोल लेंगे, इसको भी खोल दिए दोस्तों, ठीक है। और बच गया क्या दोस्तों, देखिए ये जितना जैक है यहाँ से, ठीक है, इस जैक को यहाँ से ग्लू लगा हुआ टाइट से दोस्तों। एक पहले इसको निकाल देते हैं, ग्लू लगा हुआ है दोस्तों, नहीं निकालने से टूट। देखिए दोस्तों मैंने बोर्ड बाहर निकाल लिया, ठीक है दोस्तों। ये इसका बोर्ड है। इसके बाद इधर देखिए 3 आईसी लगा हुआ है, इसका तीनों स्क्रू यहाँ से खोल लेंगे, ठीक है। हमको लगता है ये आईसी प्रॉब्लम है और कुछ नहीं है, अंदर से कुछ प्रॉब्लम हुआ है जिसके वजह से ये ऐसा साउंड कर रहा है। बाप रे बाप, इतना टाइट लगा हुआ कि निकल नहीं रहा यार। पहले स्क्रू खोल लेते हैं दोस्तों, उसके बाद आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों ये जितना स्क्रू है यहाँ से खोल लेते हैं पहले। देखिए एक एक करके हम खोल के रखा था, दिखा दे रहे हैं आपको। सारे के सारे स्क्रू यहाँ से खोल लेंगे, ठीक है दोस्तों। ये दोस्तों मैंने हिस्ट्री बाहर निकाल दिया, बच गया हम लोगों आईसी, ये वाला तीनों आईसी। इसको कैसे निकालेंगे देखिए दोस्तों, आयरन लेना है, ठीक है। लेकर के पूरा शोल्डर से इसको भर देना है, ठीक है। चलिए दोस्तों पहले शोल्डर से पूरा भर देंगे इसको एकदम अच्छा से, ठीक है। भरने के बाद आयरन स्ट्रिप ऐसे लगा रखना, अपने आप आईसी निकल के आ जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों आईसी निकल गया, ठीक है। चलिए और एक आईसी है, चलिए इसको भी ऐसे करिए। चलिए दोस्तों पूरा ऐसे सोल्डिंग भर देना है आपको, ठीक है। सिर्फ आयरन को लगा के रखना है दोस्तों, अपने आप सारे के सारे
सारे के सारे टांग इसका अपने आप गिर जाएगा। देखिए दोस्तों गिर गया एक, और एक बचा है दोस्तों। तीनों के तीनों हम निकाल देंगे। यहाँ इसी रखेंगे नहीं दोस्तों, ठीक है, यहाँ इसी रखेंगे नहीं। मेरे को लगता है ये इसी चला गया है। वोल्टेज सारे के सारे सही है, फिर भी ये ठीक से काम नहीं कर रहा है दोस्तों, ठीक है। मैंने निकाल दिया, थोड़ा सा बचा है दोस्तों। देखिए दोस्तों निकालने के बाद क्या करेंगे, इसका जितना ये सब साफ कर लेंगे अच्छा से, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को आईसी बैठाने में सुविधा हो, ठीक है। देखिए दोस्तों मैंने एक एक करके साफ कर लिया एकदम, ठीक है। चलिए दोस्तों सारे के सारे साफ कर लिया। देखिए दोस्तों एकदम आराम से निकल जा रहा है दोस्तों, देखिए। चलिए देखिए दोस्तों, चलिए और एक बचा। सारे के सारे आई से हम लोग को निकाल दिया दोस्तों। देखिए देखिए पूरा हम लोग एकदम अच्छा से निकाल दिया। सबसे पहले इसको थोड़ा साफ कर लेंगे थिनर से, जिसका होल अच्छा से दिखाई दे दोस्तों, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, हम पहले इसको साफ कर लेते हैं। देखिए दोस्तों साफ कर लेते हैं इसको, जितना भी गंदगी है सब साफ हो जाएगा अच्छा से, ताकि हम लोगों को इसका प्रिंट अच्छा से दिखाई दे, ठीक है। हमने पूरा के पूरे अच्छा से साफ कर दिया। देखिए दोस्तों इसका होल बराबर दिख रहा है, सब दिखते हैं। देखिए दोस्तों इसका होल बराबर दिख रहा है सब कुछ, ठीक है। चलिए दोस्तों अब क्या करेंगे दोस्तों, ये वाला आईसी जो निकला था सारे के सारे हम लोग फेंक देंगे। अब ये कोई काम का नहीं है, शायद ये चेंज हुआ था दोस्तों कहीं, ठीक है। ये तो दो ओरिजिनल लगा हुआ है, जो इसमें स्टिकर लगा हुआ है, देखिए ये कहीं चेंज किया था। कोई बात नहीं, ये सब ख़राब है, इससे कोई मतलब नहीं हम लोगों को। हम लोग नया आईस लेते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों मैंने नया आईसी 3 ले लिया, ठीक है। ये वाला 20-30 आईसी है दोस्तों, देखिए 20-30 आईसी है। देखिए दोस्तों ये वाला देखिए हाथ में, ये वाला देखिए 20-30 आईसी है, ठीक है। चलिए दोस्तों इसको कैसे लगाते हैं ये पहले देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे दोस्तों, देखिए इसमें हीट सिंक लगाना ज़रूरी है, जिसमें इसमें हीट सिंक है, हीट सिंक पेस्ट है, जिसके वजह से हम नहीं दे रहे हैं। नया जब लगाएंगे आप लोग हीट सिंक पेस्ट ज़रूर देना दोस्तों। सबसे पहले इसको इसके जगह में फिक्स कर देंगे दोस्तों, ठीक है। अगर नहीं फिक्स करेंगे दोस्तों क्या होगा, लगाने में हम लोगों को दिक्कत होगा, ठीक है। सबसे पहले इसको यहाँ से फिक्स कर देंगे, ठीक है। हम जैसे कर रहे हैं देखिए, यहाँ से इसको हम लोग फिक्स कर देंगे। इसका स्क्रू इसको यहाँ दे देंगे, ठीक है। ये एक दे दिए हमने और एक बच गया ये वाला, ठीक है, ये भी दे देंगे। आईसी लगाने का तरीका भी है दोस्तों, ये नहीं स्किप मत कीजिएगा दोस्तों। अगर स्किप करेंगे कुछ समझ में नहीं आएगा, ठीक है। और अगर वीडियो अच्छा लगा दोस्तों मेरे चैनल में ज़रूर जाके सब्सक्राइब कर लेना, और लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके बताना दोस्तों वीडियो कैसा लगा, ठीक है। वीडियो अगर अच्छे लगे ज़रूर दोस्तों इस चैनल भाई के चैनल में सब्सक्राइब ज़रूर कर देना दोस्तों। सब्सक्राइब करने के लिए कोई पैसा नहीं लगता दोस्तों, ठीक है। ये देखिए दोस्तों आईसी को एक एक करके इसके जगह में बैठा देंगे। सबसे पहले एक एक करके आईसी इसके जगह में बैठा देते हैं। देखिए एक बैठ गया, पर दूसरा आईसी लेंगे दोस्तों, इसको भी इसके जगह में देखिए हम बैठा देते हैं। एक मिनट दोस्तों, इसका आईसी का टांग थोड़ा गड़बड़ है तो सीधा करके, ठीक है, सीधा करके इसको फिर से इसके जगह में बैठा देंगे, ठीक है। एक मिनट दोस्तों, पहले ये देखिए दोस्तों तीनों आईसी हम बैठा दिया। ये नहीं कि बैठा दिया इसके पीछे में जाके सोल्डिंग कर दीजिएगा, नहीं, ये गलत है। ऐसे सोल्डिंग करेंगे तो क्या होगा, आईसी फट जाएगा। सबसे पहले क्या करना दोस्तों, इसका स्क्रू पहले दे देना है, क्योंकि स्क्रू अगर नहीं देंगे
सोल्डिंग के पहले, सोल्डिंग करने के बाद स्क्रू देंगे तो उसके जगह में बैठ नहीं पाएगा, क्या होगा, प्रिंट फट जाएगा दोस्तों। इससे पहले इसको स्क्रू को टाइट कर लीजिएगा, आईसी अपने आप इसका जगह में होल में बैठ जाएगा दोस्तों, ठीक है। जैसे हम देख रहे हैं, हमें पहले सोल्डिंग नहीं किया है, ठीक है ना। मैं क्या किया, पहले आईसी को उसके जगह में बैठा दिया, बैठाने के बाद इसका स्क्रू हम टाइट कर देते हैं। और टाइट करना है अच्छा से दोस्तों, स्क्रू को थोड़ा भी लूज रहेगा दोस्तों क्या होगा दोस्तों, और हीट सिंक पेस्ट देना भी ज़रूरी है। अगर नहीं देंगे तब भी प्रॉब्लम है, और लूज रखेंगे तब भी प्रॉब्लम है। हीट होगा ज़्यादा आईसी, हीट होने के बाद फिर 2-1 दिन में कंप्लेन आ जाएगा। ये काम मत कीजिएगा, हीट सिंक पेस्ट देना ज़रूरी है और इसको टाइट अच्छे से करना ज़रूरी है। मैंने अच्छा से इसको टाइट भी कर दिया, हीट सिंक पेस्ट पहले से था जिसके वजह से हमने नहीं दिया। चलिए दोस्तों, इसको पहले अब टाइट हो गया, एक एक करके सोल्डिंग कर लेते हैं। मैं एक सोल्डिंग करके दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद सारे को सोल्डिंग कर दूंगा। उसके बाद स्टेप में देखेंगे क्या हुआ, ये चल पाया या नहीं, ठीक है। पहले मैं एक सोल्डिंग कर लेता हूँ, ठीक है दोस्तों। सिर्फ सोल्डिंग को ऐसे देखिए दोस्तों, ऐसे सिर्फ लगा के रखना, अपने आप सोल्डिंग हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। देखिए मैंने सिर्फ लगा के रखता हूँ, सोल्डिंग अपने आप हो जाएगा दोस्तों, क्योंकि आयरन को सिर्फ इसके सामने में लगा के रखना है। देखिए ये हो गया और ये भी हो गया, और एक बच्चा 2 ये हो गया, इसके बाद ये भी हो गया, ठीक है दोस्तों। शायद एक सोल्डिंग हुआ नहीं सही से, बीच वाला, इसको थोड़ा देखिए दोस्तों, ये भी हो गया, ठीक है। ये हो गया, मैं सारा के सारा सोल्डिंग कर लेता हूँ। उसके बाद और एक तरीका है जो बताना पड़ेगा आपको, ठीक है। पहले हम सोल्डिंग कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मैंने सारे के सारे सोल्डिंग कर दिया। उसके बाद क्या कीजिएगा, कोई ऐसा स्क्रू ड्राइवर या कुछ लेकर के इसके बीच में थोड़ा फैला दीजिएगा। क्या होगा, इससे कहीं सोल्डिंग लगा होगा तो निकल जाएगा, शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। हम जैसे कर रहे हैं वैसे, ठीक है। ये करने के बाद एक ज़रूरी काम और भी करना होगा, थोड़ा सा थिनर लीजिएगा। लेने के बाद इसको अच्छा से साफ़ कर लीजिएगा, कहीं भी गंदगी मत रखिएगा। गंदगी रखेंगे क्या होगा दोस्तों, देखिए गंदगी रखने से क्या होगा, वो फिर वहीं से शॉर्ट सर्किट शुरू हो जाएगा, देखने में भी अच्छा नहीं लगता ना दोस्तों। अगर अच्छा से साफ़ करेंगे, देखिए दोस्तों एकदम कंपनी के तरह सोल्डिंग हुआ मेरा। देखिए दोस्तों, पहले कोई इसमें किया था जिसके वजह से पहले छुटा जाने थे, देखिए ये थोड़ा सा ब्लैक है, लेकिन ये वाला देखिए पूरा कंपनी की तरह सोल्डिंग कर लिया हमने, ठीक है। ये सोल्डिंग हो गया। थोड़ा थोड़ा इसका जो लेग बचा है इसको थोड़ा यहाँ से हल्का हल्का थोड़ा सा इसको काट देंगे। काट देने से क्या होगा, ये भी अच्छा लगेगा देखने में दोस्तों, ठीक है ना। चलिए ऐसे ऐसे हम काट लेते हैं, पहले काट देते हैं। उसके बाद आपको फिटिंग करेंगे कैसे, ये भी दिखाएंगे। देखिए तो जो जैक हम लोग को निकाले थे इसमें से, जो कनेक्शन का, आपको अगर देखने में समझ में नहीं आएगा, क्या करेंगे ना दोस्तों, फ़ोटो उठा के लग लीजिएगा। जौन सा वायर जहाँ से लगता है उसको वहीं से लगाइएगा, गलती से कोई दूसरे वायर मत लगाइएगा। देखिए दोस्तों, मैंने काट के एकदम साफ़ कर दिया। अब इसको इसके बोर्ड में लगाएंगे, ठीक है। उससे पहले क्या करेंगे, 1 मिनट दोस्तों, पहले हम सब साफ कर देते हैं। देखिए दोस्तों, इसको सबसे पहले इसका ये वाला पैकिंग जो था ये लगा देंगे। ये पैकिंग लगाने के बाद इसको इसके अंदर में ऐसे बैठा देंगे, ठीक है। देख लीजिएगा, बैठा दिए। उसके बाद ये जो स्क्रू है इसका इधर से लगा के अच्छे से टाइट कर देंगे, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसको एक बार लगा देते हैं, अच्छा से इसको टाइट कर भी देते हैं। चलिए दोस्तों, पहले इसको अच्छा से टाइट कर देंगे, ठीक है दोस्तों। मैंने अच्छा से इसको टाइट भी कर दिया। देखिए दोस्तों, ये इसका इनपुट है, इसके आउटपुट है, ठीक है। और एक स्क्रू बच गया दोस्तों, इसको भी लगा के टाइट कर देते हैं, जिससे हम लोग को बोर्ड हिलेना, ठीक है। चलिए मैंने टाइट कर दिया, ठीक है। देखिए दोस्तों, ये एक चीज़ है, देखिए ये जो
इसमें स्पीकर का जो कनेक्टर है ना टूट के अंदर में घुसा हुआ है। इसको कैसे निकालते हैं ये भी बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले इसको क्या करेंगे, देखिए दोस्तों ये वाला इसका इतना सारा वायर कहाँ देंगे आप। सबसे पहले कहने का मतलब है क्या करेंगे, आप फ़ोटो उठा के रख लीजिएगा जिससे आपको पता चले कौन सा वायर किधर का। हमको तो पता है, हम लगा देंगे, ठीक है। ये है इसका ट्रांसफार्मर का वायर है, ठीक है दोस्तों। ये वाला ये लगा दिया। और इसका स्पीकर का वायर कहाँ है, ये वाला इसका दोस्तों, एक मिनट, ये वाला इसका बेस का, ठीक है, ये लग गया। चलिए दोस्तों मैं लगा देता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने सारा जैक यहाँ से लगा दिया, जितना कनेक्शन है सब कर दिए, ठीक है। इसको अब टेस्टिंग करेंगे कैसे ये भी देखते हैं दोस्तों। पहले इसको इसके अंदर में लगा देते हैं, एक ही स्क्रू लगाएंगे क्योंकि हमको चेक करना है दोस्तों। सबसे पहले एक ही स्क्रू लेते हैं, इसके अंदर में लगा देते हैं, इधर उधर भागे ना। चलिए दोस्तों एक स्क्रू लगा देते हैं इसके अंदर और एक लगा देते हैं दोस्तों, यार क्या फ़र्क पड़ता है, ये इधर उधर हो रहा है, ठीक है। इसको भी एक स्क्रू लगा दिए। चलिए 2 स्क्रू लगा दिए हमने, उसके बाद में हम देखेंगे, ठीक है दोस्तों। देखिए दोस्तों मैंने करंट दे दिया, ब्लूटूथ मोड में आ गया इसको। अब इसको कोई भी गाना इनसेस म्यूजिक चलाएंगे। और एक स्पीकर लगा देते हैं दोस्तों, ये वाला। चलिए दोस्तों सबसे पहले स्पीकर लगा देते हैं, सेटेलाइट स्पीकर। आप पहले देखे थे कैसे था, अब कैसे होगा हम लोग देख लेंगे। देखिए दोस्तों ये लगा दिया, ठीक है, ब्लूटूथ मोड में है। कोई भी एक एनसीएस म्यूजिक हम चलाते हैं, देखिए दोस्तों। साउंड हम कम कर देते हैं। देखिए दोस्तों कितने अच्छा अब चल रहा पहले से, देखिए बेस भी अच्छा से चल रहा है, ठीक है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छा लगे इस चैनल को, भाई का चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए। जय हिंद, जय भारत, ठीक है।